सुंदर फारच मला सांग तू ही जी गाणी जी केली आहेस तुला मरा हिंदी समजत मराठी समजता आहे ना ही जी गाणी तू केली आहेस तुम्ही कोणी विचारत नाही म्हणून विचारत ही <laughs> जी गाणी गुजराती मध्ये केलं होतं त्याच्या चाली ह्या नव्हत्या ना त्याच्या वेगळ्या चाली होत्या काही ह्याच होत्या फुल पाखरू वो जो गाणं आहे वो गुजराती था सेम दोन पर पहला गाना और खासकर जो अगला गाना आएगा जो हमारा सबका गुड फॉर्चून है कि शंकर महादेवन ने गाया शंकर ने गाया है जो एक अगर पाप अगर एक ललुबाई गाएगा अंगाई बोलते हैं मराठी में उसको वो एक अंगाई है माजी आई बेळगाव बेळगाव वाली असल्यामुळे मी मराठी समजू शकतो पण गो आई बेळगाव बेळगाव वर नाही बेळगाव चे हो हो बगा कन्नड बरतल हो तुला येतो तुला कन्नड़ा तो थो, कन्नड़ा थोड़ा कम है, पर ये पर मराठी आई यानी दादा मुझे मामा बोल, बोलते हमेशा बोलते थे तो वो थोड़ा समझना आता है बोलने लगा तो फंबल होगा इसलिए मुद्दा हिंदी में बोलता हूँ <laughs> कि मेरा गुड फॉर्चून है कि मैं विपुल भाई के साथ इतने साल थिएटर किया हूँ और वो थिएटर जब आप करते हो तो आपको पता होता है कि थिएटर का जो स्क्रिप्ट जो है वो न्यूक्लियस होता है और जैसे नाना ने भी कहा और हमेशा हम जाते थे थाना जाते थे सुबह मराठी नाटक देखने के लिए क्योंकि कहीं ना कहीं उस मराठी नाटक से इंस्पायर होके गुजराती नाटक बनते थे और हम जाते थे सुबह साढ़े नौ बजे थाना गडकरी देखने और देख रहा हूँ कि सुबह साढ़े नौ बजे प्रशांत गामड़े गा रहे हैं गाना एक्टिंग कर रहे हैं और फुल हाउस है और ऐसा तो नहीं कि मराठी ऑडियंस काम पे नहीं जाने वाली वो नाइन टू फाइव ज़्यादातर करने वाले लोग लेकिन वो जो प्यार मैंने देखा है एज अ किड और जो मेरा जो मेरा लर्निंग है सर वो मैं जो सीखा हूँ मैं घाटकोपर में रहता था घाटकोपर संगीत विद्यालय संतोष कोलट कोलटकर जी के पास से गांधर्व विद्यालय का शास्त्रीय संगीत सीखा हूँ दस बारह साल तो वो जो मेरा उनसे रहा नाता फिर ये एक तरह से थिएटर के कारण जो नाता रहा मराठी और मराठी ऑडियंस का इतना कला प्रेमी होना इतना फॉरवर्ड uh, थिंकिंग होना वो सब जो है मैं मैं गुड फॉर्चून कि मैं विपुल भाई को इतने साथ से जानता हूँ रश्मिन सर को इतने साथ से जानता हूँ कि मुझे मौका मिल रहा है कि फाइनली मैं मराठी में गाने कर रहा हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं जब मैंने विश्व विनायक सुना था अजय अतुल सर का तो ऐसा किड ना मेरे पे उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट हुआ कि अपना कल्चर अपनी भाषा में इतना इंटरनेशनल लेवल का काम उन्होंने किया है एंड दैट एट सम लेवल इंस्पायर्ड मी कि मैं गुजराती में शायद उतना टैलेंटेड या उतना गिफ्टेड में नहीं हूँ जितना अजय सर अतुल सर है पर जो मेरा कैपैसिटी है उस उस हिसाब से मैं गुजराती में गाने बनाऊंगा गुजराती फिल्मों के लिए संगीत दूंगा वो कहीं बॉलीवुड में म्यूज़िक कंपोज़र हूँ मैं और जगह और उस काम में कहीं मेरी भाषा मेरा कल्चर उसके लिए जो मेरा मैं जो जितना छोटा फोट कर सकता हूँ वो मैं करना चाहता हूँ आज जिगर आ नहीं पाया क्योंकि वो एक हिंदी फिल्म की मिक्सिंग में बिजी है और वो मेरी इस तरह से मदद करता है तब जाके मैं कुछ ये मराठी गानों का काम या गुजराती गानों का काम कर पाया वो रियली माय गुड फॉर्चून टू हैव वर्क विद मंदार जिस जिन्होंने इतने सुंदर बोल दिए गुजरात हमारे गानों को ऑल्सो uh, रियली really हैव टू थैंक शालमली अब्दुल दादा अब्दुल दादा मेरे बड़े भाई जैसे है जबकि गुजराती क्रिएटर भी काम करते थे उनके स्टूडियो में जाके काम करते थे शालमली अब्दुल्दादा या रोहित राउत जो एक रेवल्यूशन है वो सिंगर एक इतना अच्छा सिंगर है वो लड़का देखिये हम सब सिंगर है ना लेकिन कोई कुछ कुछ आवाज ऐसी होती हैं जिसको आप सुनते हो ना तो आपके सामने एक कैरेक्टर खड़ा होता है उस सिंगर को प्लेबैक सिंगर कहा जाता है ऐसा एक नया प्लेबैक सिंगर हमने ढूंढा है रोहित राउत और जैसे मैंने कहा कि हमारे गुड फॉर्चून की इसका जो तीसरा गाना है वो शंकर भाई ने गाया है वो मेरा सबसे मनपसंद पसंदीदा गाना है इस एल्बम का आ, हर बच्चे के लिए उसके डैड उसके फर्स्ट क्लोज कॉन्सेप्ट ऑफ हीरो होते हैं मेरे डैड भी हैं कहीं बीस बाईस साल पहले जब मैं उनके ही तरह सी बनने की कोशिश कर रहा था उन्होंने मुझे बोला कि बेटा शायद तुझे बुक कीपिंग के लिए तू बना नहीं शायद तू आर्ट के लिए बनाए जब इंडियन आइडल नहीं थे जब ये सब बातें नहीं थी तब उन्होंने एक गुजराती घर के होने के बावजूद ऐसा कभी नहीं सोचा कि तू जॉब कर तू सी ए तू धंधे पर लग जा ऐसा कुछ उन्होंने बोला कि तू तेरा म्यूजिक परस्यू कर एक वो बाप जो एक इनर्शिया देता है ना आपकी जिंदगी को ज़्यादा बोलते नहीं मतलब जब मुझे महंगी गाड़ी खरीदनी थी तो उन्हें मुझे पूछा कि तेरे पास गराज है क्या तो ये जो बाप ज्यादा तो नहीं बोलता माँ बोलने नहीं देती <laughs> जी, कल्चर जी, जी। वो, वो है जो बाप एक तरह से आपके लाइफ को डायरेक्शन दे रहे जैसे जैसे हमारे डायरेक्टर सर है वैसे एक, एक बाप जो बेटे की लाइफ में नाम करता है अगर ऐसा एक बाप जो अपने बेटे से बहुत प्यार करता है अगर उसको सुलाने की कोशिश कर रहा है उसको प्यार देने की कोशिश कर रहा है तो वो क्या गाएगा क्या बोलेगा वो जो गाना है वो मेरा बहुत बस पसंदीदा गाना है आप जरूर बताइएगा जब भी आई थिंक बहुत जल्दी रिलीज होगा या और या ये नहीं है शंकर शर्षि